बढ़िया। एक हफ्ते में क्या अचीवमेंट रहा आपका, एक हफ्ते के बारे में? जैसे अब और बढ़िया रिजल्ट तो आना ही आना है, लेकिन एक हफ्ते का आपने क्या एक्सपीरियंस किया, जैसे आप बता रहे देखो गुरुजी, मैं एक तो बहुत हल्का फील कर रहा हूँ, थे? अच्छा। और मन भी एकदम हल्का फील कर रहा है, अंदर अच्छा। से और बाहर से। हाँ। नींद एकदम जबरदस्त और अच्छी हो रही है। नींद उस अच्छी आ कारण रही है? उस कारण से मैं पूरा दिन बहुत एक्टिव रह रहा हूँ। नहीं तो यूजली 9 9 15 तक तो मैं एकदम इतना थका हुआ रहता हूँ कि सीधा आके सोने का इच्छा होता है। बट फिर भी 11:30 12 बजे तक मैं सो नहीं पाता हूँ। अच्छा अच्छा। ना कुछ कारण से कभी बाहर जाना, कभी फैमिली के साथ बैठना, कभी टीवी देखना, कभी मोबाइल देखना, इस कारण से 12 के ऊपर ही जा रहा था। बट अभी मुझे मालूम है कि मेरा मेरा अगला दिन अच्छा करने के लिए मेरे को 9:30 10 बजे तक सोना है। जी। और उस कारण से मेरा दिन बहुत ही एकदम फ्रेश, पॉजिटिव जा रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है आपको, है ना? मेरा मेरा नींद पहले अगर मैं 8 घंटे भी सोता था तो एकदम टूटा फूटा नींद हुआ करता था। अभी 8 घंटे नहीं, 7 घंटे सोता हूँ तो ऐसा लगता है कि मेरा पूरा नींद कंप्लीट हो गया है। अच्छा अच्छा अच्छा। एक बिल्कुल भी ऐसे नहीं होता है कि रात को मेरी नींद टूट गई या ऐसा हो गया वैसा हो गया, कुछ भी नहीं। एकदम मस्त क्रिस्प नींद आती है मेरे को, अच्छी नींद आती है। एंड नेक्स्ट डे एकदम फ्रेश रहता हूँ मैं। कभी मैं ऐसे 5:30 बजे उठा नहीं हूँ पहले। अभी 5:30 बजे उठता हूँ, 6 बजे तक खेल, बहुत बहुत अच्छी बात है। बच्चों के साथ एकदम फ्रेश रहता हूँ, बच्चों को रेडी वेडी करके खुद रेडी होके स्कूल वूल ड्रॉप करके एकदम फ्रेश रहता है गुरु जी दिन। कहने का मेरी वाइफ मतलब एक्टिवनेस आ गई। की स्नोरिंग जो इतना लाउड हुआ करता था मेरा, वो काफी हल्का हो गया है। काफी टाइम तक तो रात को स्नोरिंग होता भी नहीं है। तो आपकी सेहत बहुत बढ़िया हो रही है वैसे। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। स्लोरिंग बिल्कुल एकदम कंट्रोल में है। कहने का मतलब बिल्कुल नॉर्मल कभी होता भी नहीं है, थोड़ा बहुत होता है तो कोई बात नहीं। ये आपको, आप सोते हो तो कैसे पता लगा? मुझे नहीं, मेरी वाइफ को मालूम पड़ा और उन्होंने बताया, और मुझे ऐसा लगा कि उसी कारण से मेरी नींद भी अच्छी हो रही है। बहुत अच्छा। तो उन्होंने बताया भाई आपका जो कराटे स्लोरिंग जो होता था वो एकदम नॉर्मल होगा, अब बिल्कुल नहीं है ना? बिल्कुल नहीं, नहीं है, बट एकदम स्लो है। पहले बहुत लाउड हुआ करता था अच्छा कि हॉल में भी बैठे बैठे लोगों को मालूम पड़ता कि अंकित सो रहा है, क्योंकि अंकित अच्छा जी अच्छा अच्छा अच्छा। बहुत लाउड थे। अभी एकदम हल्का हो गया है, कभी कभी रात को होता भी नहीं है, कभी अगर होता है तो एकदम हल्का है, जो एकदम नॉर्मल सिचुएशन में आ रहा है धीरे धीरे। तो कहने का मतलब ये कंट्रोल में हो गया, क्योर भी हो जाएगा, निश्चिंत रहिएगा। यस। तो एक तो स्लोरिंग का ये मतलब आपको कंट्रोल वाला काम हो गया, एक अच्छी एनर्जी आ गई, आप एक्टिव रहने लगे, नींद आपको अच्छी होने लगी। और यस, जो टेबलेट ले रहे थे वो भी बंद कर दी ना आपने एक टाइम की तो? दो ले रहा था, एक दिन में एक रात में। तो रात की बंद कर दी, और दिन की अगर एक आधा दिन नहीं लिया तो भी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मेरा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में नहीं है करके। ये कितने सालों से था आपको अंकित जी ब्लड प्रेशर? 8 10 साल से था। और 10 साल से। और अभी तो एज भी आपकी तो इतनी लगभग 30 के लगभग ही तो होंगे आप, कितनी हो? 31 जी गुरु जी। 31। देखिए 31 और 10 साल से बीपी की। आपको अब ज्यादा नहीं लेना पड़ेगा, हफ्ता 10 दिन के अंदर ये दूसरे वाली अपने आप ही छोड़ देंगे आपको। जैसे अभी आप बोल रहे हैं ना कि मैं दोनों टाइम लेता था, दोनों से एक टाइम पे तो आ गई बीपी। और नहीं, बीपी के लिए तो लोग बोलते हैं कि बीपी की टेबलेट तो लाइफ टाइम लेनी पड़ेगी। करेक्ट। ऐसा नहीं होगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है। बस और वही मेरा एम है कि ब्लड प्रेशर की गोली हाथ से छूटे और मेरी लाइफस्टाइल में सुधार आ जाए। 100% सुधार आना तय है। नंबर दो, ऐसा है कि जी ब्लड प्रेशर की इतनी खतरनाक दवाई है, ये खाते खाते लोगों के और मेन जो शरीर के जो बॉडी के मुख्य ऑर्गन्स है ना, वो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में आ जाते हैं। जैसे किडनी है, लीवर है, और भी मतलब जैसे पेंक्रियाज, इनके भी। तो इसलिए ये तो आप बिल्कुल निष्फिक्र हो जाइए। और अभी जो आप खान पान कर रहे हैं, अच्छा वेट भी आपका मेरे ख्याल से तो मुझे आप थोड़े ऐसे और पतले लग रहे हैं, वो भी रिड्यूस हुआ मुझे पता है वो, लेकिन आपने ध्यान नहीं दिया होगा, लेकिन हुआ है। गुरु जी, इसमें मैं पहले फिट नहीं होता था गुरु जी। अच्छा, इसमें फिट नहीं होते थे और अब ये लूज हो गई, इसका मतलब, इसका है, मतलब 5 7 केजी तो आपने कम कर दिया आपने। होगा होगा पक्का गुरु जी, हुआ होगा। पक्का।
चलो बहुत अच्छे। अभी प्रातः काल से लेकर के अभी तक, जैसे सुबह जगने से लेकर अभी तक, आज की अपन थोड़ी दिनचर्या आपकी नोट कर लें, तो उसके बाद में कुछ जोड़ना है तो बढ़ाना है तो वो कर अपन करते हैं, है नहीं? तो हाँ। क्योंकि आपकी जो बहुत ही सुंदर दिनचर्या जो आपने अभी अपन ने चालू की है ना, हम्म। तो बहुत मुझे तो अच्छा लग ही रहा था, लेकिन अब आपको अच्छा लगने लग गया तो एक बार थोड़ी मेरे, मतलब मैं आपकी जुबान से सुनना चाहता, बताया हुआ मेरा सब कुछ दिया हुआ मेरा, लेकिन मैं आपसे सुनूंगा तो क्या है कि थोड़ा रिपीट भी हो जाएगा और कंफर्मेशन भी हो जाएगी, फिर अपन आगे बढ़ जाएंगे। सही बात है। जी हाँ, बोलिए, एक सेकेंड। तो, तो मैं 5:45 उठता हूँ गुरुजी। वेरी गुड। फ्रेश होके रेडी होके 6:10 तक रूम के बाहर जाके 1 लीटर मूंग का पानी पी लेता हूँ। 1 लीटर? जीरा का पानी, सॉरी मूंग का नहीं, जीरा का पानी पी जीरे का लेता हूँ। पानी अपना रात का भिगोया हुआ जीरे वाला? रात का भिगोया हुआ। सुबह जीरा का पानी पी लेता हूँ 1 लीटर। वेरी गुड। के बाद जाता हूँ मैं खेलने। हाँ। खेल के आता हूँ वापस 7:15 7:20 तक। आके फिर मैं अर्जुन की छाल का वो जो जूस बनाया आपने बताया था वो पी रहा हूँ। जो अपना फिर अर्जुन की छाल का जो बना करके अपने को सुबह लेना है वो, हाँ। करेक्ट वही रात को उबला हुआ 1 लीटर का पानी 250 ml तक का बना के सुबह पी रहा हूँ मैं। वेरी गुड। अर्जुन की छाल नींबू डाल के दे रहे हैं ना सुबह? यस गुरुजी। वेरी गुड, ओके हो गया, नंबर 2 हो गई, हाँ। फिर उसके बाद 9 बजे मैं जा रहा हूँ ऑफिस के लिए, निकल जाता हूँ तो रास्ते में 2 नारियल का पानी पिए जा रहा हूँ। अच्छा, ऑफिस के लिए निकलते हैं तो नारियल पानी 2 ले रहे हैं? हाँ, रास्ते में पीते हुए जाता हूँ और 2 नारियल पानी पी लेता हूँ। वेरी 10:30 गुड। आंवला का जूस जो आपने बताया था वो पी रहा हूँ। 11:30 12 के बीच में मैं बीटरूट का जूस पी रहा हूँ। बीटरूट कैरेट का जूस। और वो बीटरूट कैरेट और पेटे वाइट पेटे का जूस। व्हाइट बेटा, वो व्हाइट पंपकिन अपना। हाँ, वाइट पम्पकिन। आगे फिर के साथ में भी कुछ मिला रहे हो ना? उसके साथ सिर्फ बीटरूट, व्हाइट पेटा और कैरेट, तीनों आइटम 200 200 ग्राम का जूस बनाया बनाया हुआ है। मतलब तो साहब वही वही। हाँ, तो उसके बाद 1:30 बजे मैं सैलेड खा रहा हूँ। ओके। 2 बड़ा बाउल भर के सैलेड खा रहा हूँ। बॉडी का 1% तो हो ही जाता है ना? हो जाता है गुरुजी। हाँ, बॉडी वेट का 1%, हाँ। फिर 4 बजे वापस वही पूरा जो सुबह से शेड्यूल था 4 से 8 के बीच में ये सब जूस पी लेता हूँ। हाँ, रिपीट। घर आके सैलेड वापस डिनर कर लेता हूँ। डिनर करके फिर सो जाता हूँ। एकदम लाइट फील होता है, और बढ़िया आहार भी अच्छा ले रहे हो, फ्रूट में भी कुछ ले रहे हो, फ्रूट में? फ्रूट का गुरुजी अभी आपने इतना सारा ये पूरे दिन में खाने के लिए और पीने के लिए दे दिया कि फ्रूट का वैसे नंबर टाइम नहीं। पेट भरा हुआ रहता है गुरुजी, नहीं आता। आपने मतलब बताया एक दिन में एक फ्रूट खाना है, पर उसका नहीं मिल रहा है मौका गुरुजी, मतलब इतना पेट भरा हुआ रहता है वापस इच्छा नहीं होती और खाने की। इच्छा भी नहीं हो रही, कहने का मतलब सुबह से लेकर शाम तक भूख भी नहीं लगती है, अच्छा भोजन भी हो रहा है और एनर्जी भी आ रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना? यस गुरुजी। वेरी गुड। अब थोड़ा सा मैं एक चीज आपके साथ में और जोड़ देना चाहता हूँ। वैसे तो आपने मेरे को बताया था कि रात को नारियल पानी के साथ बनाने का स्टेम का जूस बना के नींबू निचोड़ के पीना था, बट वो 1 2 दिन से नहीं हो पा रहा है। मैं कल से कोशिश करूंगा गुरुजी। जी जी जी, उसे जरूर करें आप, जरूर करें। हम्म। ये करेंगे ना तो अपने लिए और अच्छा होगा। और अभी अपने नेक्स्ट वीक में, कहने का मेरा मतलब ये है कि वो जो दूसरी टेबलेट ले रहे हैं, हालांकि अभी 1 2 दिन तो छोड़ रहे हैं आप बीच में, मेरे को ऐसा लग रहा है, परंतु अपने को भगवान ने चाहा तो आप जैसे नियमित कर रहे हैं ना, वैसे अगले हफ्ते से अपने को छोड़नी पड़ेगी, क्योंकि मेरे कहने से नहीं, बॉडी को छोड़ना पड़ेगा उसको, क्योंकि शरीर को आवश्यकता ही नहीं रहेगी उसकी। बराबर। अब अपन इसमें प्राणायाम भी अपन जोड़ देते हैं, थोड़ा प्राणायाम भी करो। विशेष तौर से प्राणायाम सुबह सुबह आप, जैसे खेलने का, दौड़ने का, कूदने का, जो भी आप काम करें बहुत अच्छी बात है, शाम का मेरे साथ भी कर लेंगे, सुबह में थोड़ा सा आप और कर लेंगे तो प्राणायाम करेंगे, है ना? और पापा जी सब खुश है ना, मम्मी परिवार वाले हैं? सब सब बहुत खुश है गुरुजी। अब पिताजी तो आपके इंटरनेशनल, क्या वो फेडरेशन, क्या ट्रेडिंग जो जीतो, क्या है, जैन हाँ, इंटरनेशनल ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन, ऐसे है क्या? जैन इंटरनेशनल ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन के उसके मुख्य। चेयरमैन है ना अपने यहाँ के?
तो उनको भी मेरी तरफ से खैर बहुत बहुत शुभाशीष है। वो अपने इस थेरेपी को, आपके ट्रीटमेंट को पूरे इंटरनेशनल लेवल पे प्रचारित करने वाले हैं। यस यस गुरुजी। कहने का मतलब ऐसा है जी, आप इसके ना ब्रांड, मैं ये चाहता हूं कि हमारे अंकित जी आने वाले टाइम में युवाओं के एक ब्रांड एम्बेसडर बने कि देखो ऐसा चेंज किया जाता है। बदलाव करें तो ऐसा बदलाव करें कि दुनिया उसको बदलने की स्वीकार करे, दुनिया भी उसे बदलने, अपने आप को बदलने का स्वीकार करे। तो बहुत अच्छी बात है। अपन देखिए ऐसे आराम से साधारण स्थिति में आप बैठ जाइए। साधारण स्थिति का मतलब ऐसा है कि जैसे अपन सुखासन में बैठे हैं ना। यस गुरुजी। हाँ बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे सुखासन की स्थिति में आप आराम से बैठ जाइए, जैसे आप बैठ सकते हैं। अब इसमें अपन ध्यान मुद्रा लगाएंगे। ये मुद्रा ऐसे एकदम रिलैक्स। सर्वप्रथम अपन ओम की दीर्घ उच्चारण की, ओम की दीर्घ उच्चारण करेंगे अपन। ओम का ऐसे दीर्घ ध्वनि का उच्चारण, जैसे ऐसे एक बार मेरे को देखेंगे फिर मेरे सामने ऐसे। अपन ने आ से शुरू किया, ए की ध्वनि को धीरे धीरे लॉन्ग करते हुए थोड़ा सा मुंह को ऐसे आ, एकारा होगा, फिर ऐसे ऊ से मैं की ओर चेंज करके मतलब ओम का अपन दीर्घ उच्चारण करेंगे। ऐसे करें अपन, गर्दन कमर आराम से सीधा करते। ये अपन 5 से लेकर के 11 बार तक करेंगे। एक बार 11 से भी आगे बढ़ाएंगे इसको अपन। इसका ये होता है अंकित जी, एक एक प्राणायाम अपने आप में परम है। एक प्राणायाम अपने आप में परम है, एक प्राणायाम अपने आप में ब्रह्म है। प्राणों से बढ़कर के संसार में कुछ नहीं है। पहला प्राणायाम अपन ओम से शुरू किया। एक तो अपन ऐसे करेंगे, इसको आप प्रातः काल में स्टार्टिंग 5 से लेकर 11 बार तक, पहला तो ये। उसके बाद में अपन क्या करें, ऐसे बैठेंगे। ओम का दीर्घ उच्चारण करने के बाद में आपको दीर्घ श्वसन क्रिया करनी है। दीर्घ श्वसन क्रिया, दीर्घ श्वसन क्रिया ही दीर्घ आयु का, दीर्घ स्वास्थ्य का महामूल मंत्र है। ये हमारे परम पूज्य पिता तुल्य, भगवान तुल्य हमारे ऋषि मुनियों ने बहुत अच्छे से लिखा है इसके बारे। लंबा श्वास, दीर्घ का मतलब लंबा, लॉन्ग एंड डीप ब्रीथ यदि हम करेंगे तो हमारे इंटरनल कंप्लीट सेल्स ऑटोमेटिक जो डीजनरेट हो गए वो रीजनरेट हो जाएंगे। वह जो सेल हमारे सुस्त है उनको एनर्जी मिल जाएगी, जो वीक है उनको एनर्जी मिल जाएगी। तो ऐसे अगर बैठे कैसे करेंगे,
अच्छा, श्वास आपको ध्वनि रहित लेना है, साउंडलेस ब्रीथ करना है। ऐसे देखिए, मैंने धीरे धीरे श्वास को भरा, पूरा कंप्लीट मैंने श्वास को भरा, भर के मैंने होल्ड कर दिया इसको, मात्र 2 से 5 सेकंड इसको होल्ड करके वापस कंप्लीट ब्रीथ आउट। ब्रीथ आउट करके पूरा श्वास को छोड़ करके मैंने 2 सेकंड से लेके 5 सेकंड रोका, वैसे ही मैंने श्वास को वापस। कहने का मेरा मतलब कि हमने श्वास भरना शुरू किया, इतना श्वास भरो, इतना श्वास भरो कि हमारे फेफड़े फुल हो जाए श्वास से। इसमें श्वास फुल भरेंगे तो इसमें ऑटोमेटिक स्पेस आ जाएगा, समझे ना आप? यस गुरुजी। तो हमारे स्पेस आएगा ना, तो फेफड़े हमारे श्वास से भरने से हमारे लंग्स कभी भी वीक नहीं होंगे, और बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की पूर्ति हो जाएगी। कोई भी ऑक्सीजन की, हमारे शरीर में स्वास्थ्य संबंधित समस्या होने का पहला कारण है ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी। तो ऑक्सीजन की हमारे शरीर में कमी हट जाती है, तो हमारा श्वसन तंत्र मौजूद। मैं एक चीज को इतना आपको क्यों एक्सप्लेन कर रहा हूं कि ये चीज आपने जब समझ में आएगी ना, एक चीज भी आपके समझ में आनी बहुत जरूरी है। हाँ, आपके जब बराबर एक समझ में सेकंड, आएगी ना क्या हुआ? फोन फोन गिर गया गुरुजी, एक कोई सेकंड। बात नहीं, कोई बात नहीं, आराम से। आप अपने सामने वैसे रख लीजिए कैसे भी, या कोई छोटा मोटा स्टेप जैसे भी। हाँ, तो हम लंबा श्वास भरेंगे, लंबा श्वास खाली करेंगे, ये क्रियापन करेंगे। करिए ये, पूरा लंबा श्वास भरो एंड पूरा श्वास को खाली करो, एकदम धैर्यपूर्ण, अपने को कोई जल्दीबाजी नहीं करना, एकदम साधारण गति के साथ में करना है, यहां तक कि साउंडलेस करना है। आंखें बंद करके पूरा ध्यान श्वासों पे देना है कि श्वास खाली किया जा रहा है, श्वास भरा जा रहा है। ऐसे आप जहां से श्वास को भरना शुरू किया, पूरा ध्यान आप श्वास पे दीजिए। फिर रोकते तो श्वास पे ध्यान दीजिए कि मैंने श्वास को होल्ड किया, ब्रीथ होल्ड किया। फिर ब्रीथ को जैसे आउट करते हैं ना, श्वास को छोड़ते हैं, तो धीरे धीरे श्वास को छोड़िए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ऐसे एकदम, इससे अपने को लगभग स्टार्ट जैसे 11-15 से लेकर के 100 टाइम करना है। कितने टाइम? 100 बार। 100 बार। 11 से 15 ओम करना है, 11 से 15 को ओम को ले जाकर के अपने को धीरे धीरे बढ़ाते बढ़ाते 100 तक। अपने को जरूरी नहीं है आज बैठ करके एक साथ में 50 टाइप के प्राणायाम करें, ये रिक्वायरमेंट नहीं है। हम एक काम करें, उसको पूरा करें, तो उसका पूर्ण लाभ मिलेगा हमें। एकदम भ्रांतियों से बाहर होकर के अंतरीय आनंद का अनुभव करते हुए करना है। आपने सुबह किया, अपने शाम को करेंगे। अपन यदि एक दिन के अंदर 2 टाइप के भी प्राणायाम करेंगे, यदि करेंगे कंप्लीट, तो उसका लाभ भी कंप्लीट।
अपने को इतना खुश होकर के करना है कि दुनिया में ये सोचना है कि इस संसार का सबसे खुशी रहना, खुश रहने वाला व्यक्ति मैं हूं, सबसे सुखी व्यक्ति मैं हूं। ऐसे सोचो। तो ऐसे गहरे लंबे श्वास, पूरा श्वासों पर ध्यान देना। शरीर को एकदम शीतल, साधारण, वह इसको ढीला छोड़ दो। जब हम श्वासों पर ध्यान करने लगते हैं ना, तो हमारा मन विचलित होता है, दौड़ता है इधर उधर, इसको दौड़ने दो। इसको बोलो जाना हुआ जा भैया, तेरे को मेरे श्वासों के साथ रहना पड़ेगा। मेडिटेशन का पहला अध्याय, फर्स्ट पॉइंट है श्वासों पे ध्यान देना, और सबसे बड़ा काम यही है। अंतरीय आनंद का अनुभव करो। परम पिता परमेश्वर को अंतर आत्मा से धन्यवाद ज्ञापित करो कि हे प्रभु, मैं आपका हूं, आप मेरे हो। रोम रोम में परम पिता परमेश्वर विद्यमान है। हम इस दुनिया में किसी भी काम को करते हैं परम आनंद की प्राप्ति के लिए, परम आनंद की अनुभूति के लिए। ये जो काम कर रहे हैं इससे 100% श्योर परम आनंद की अनुभूति होती है। धीरे धीरे गहराई के साथ आंखें बंद और करते रहो। Long and deep breath. बहुत अच्छा, गहरे लंबे श्वास भरो, गहरे लंबे श्वास। बहुत सुंदर। ये अपन ने 2 नंबर का किया। पहला ओम का दीर्घ उच्चारण किया, दूसरा अपन ने दीर्घ श्वसन क्रिया की, थर्ड नंबर का अपने को करना है। देखिए वैसे तो इसका राइट मेथड ऐसे भी कर सकते हैं अपन, ऐसे देखे अपन बैठे हैं ना, ब्राह्मणी जिसे बोलते हैं, ऐसे अपन बैठे हैं, श्वास को अपन ने भरा ऐसे, श्वास को मैंने नाक से भरा, मुंह को बंद करके, श्वास को पूरा मैंने भर लिया, फिर मुंह बंद, नाक से वापस छोटा एक ही दवनी के साथ। जैसे ऐसे अपन मुंह खोल के बोलते तो ई ऐसे होता है, और मुंह को बंद करके करते हैं ना तो ऐसे होता है। ऐसे कीजिए एक बार, आप देखो पूरा श्वास भर के आराम से।
एक बार तो ऐसे करते हैं, है ना। इसको ऐसे भी किया जा सकता है। दूसरा तरीका इसका, ब्राह्मणी का क्या है, ऐसे अपन देखिए, ये पांचों अंगुली है, ये अंगूठ, तीन अंगुली तो हमारे एक बार मुझे देखिए, ये तीनों अंगुली तो अपने यहाँ आंख नाक के बराबर, ये 3 पॉइंट है, इस पे लगेगी, है ना। चौथी अंगुली यहाँ लगेगी, और ये अंगूठों से कान को बंद किया जाएगा, है ना। फिर श्वास को भरेंगे ऐसे। आप समझ गए क्या? एक बार मुझे करके बताइए। बहुत सुंदर किया आपने। मैंने आपको 3 प्राणायाम अभी सिखाए। तीनों प्राणायाम, पहला प्राणायाम है ओम का दीर्घ उच्चारण करना, इसको अपन उद्गीत प्राणायाम भी बोलते हैं। दूसरा प्राणायाम इसे बोलते हैं दीर्घ श्वसन क्रिया पे ध्यान देना, मतलब मेडिटेशन करना। हकीकत मेडिटेशन रियल यही होता है। तीसरा मैंने बताया आपको ब्राह्मरी प्राणायाम। ये तीनों प्राणायाम अपने आप में महाप्राणायाम है। WHO के द्वारा ऑथेंटिक रिसर्च के द्वारा सर्टिफाइड प्राणायाम। इनसे क्या होता है, हाइपरटेंशन, बीपी हाई या लो, शरीर के हार्मोन इम्बैलेंस हो जाना, उनको बैलेंस करना, समझ रहे हैं आप। प्लस अनंत प्रकार की बैड कोलेस्ट्रॉल को क्योर करने की प्राणायाम, ये अपने आप में महाऔषधि है। यूरिक एसिड को एकदम नियंत्रण करने की प्राणायाम। तो जैसे आप टेबलेट होती है ना, तो ये 3 टेबलेट आई आपके पास, इनको ध्यान के साथ रिक्वायरमेंट डोज, तो तीनों को अभी आप एक साथ कर सकते हो, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके। सुबह करना, दिन में यदि दोपहर भी टाइम मिल जाए तो थोड़ा करना, और रात को। अब ये तीनों प्राणायाम का एक और प्लस बताता हूं, ये तीनों प्राणायाम आप खाना खाने से पहले भी कर सकते हैं और खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं। बैठे हुए भी कर सकते हैं, लेटे हुए भी कर सकते हैं, लेकिन ऊपर बैठ करके आराम से करते हैं तो ज्यादा अच्छा रहता है। खड़े खड़े भी कर सकते हैं। इसमें कोई भी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, टोटल ऑल आर साइड बेनिफिट ही बेनिफिट। तो अभी अपन आप सुबह करेंगे, ज्यादा नहीं तो तीनों को 11 से लेकर के 21 बार तो कर ही लेंगे ना, मतलब तीनों को मिलाकर के 100 बार करना, एक बार कल सुबह, ठीक है गुरु जी। है। फिर कल अपन शाम को और करेंगे। ठीक है गुरु आज जी। मतलब भगवान की कृपा से ये आपका हेल्दी शरीर, इसको आपने कितना वेट वेट बताया था मेरे को, एक लीटर पानी का मतलब 100 किलो बताया था। इस 100 किलो को अपन 100 दिन के अंदर 70 किलो करना है। पक्का गुरु जी। वो हो जाएगा, अपने आप सोचने की जरूरत नहीं, लेकिन बच्चे जैसा शरीर होना चाहिए, एकदम बालक जैसा। 3 चीज होती है योगियों के जीवन में, आपको मैं बता दूं। शरीर हमारा बालक जैसा होता है,
शक्ति हमारे शरीर में युवा जैसी होनी चाहिए और दिमाग हमारे बुजुर्गों प्रौढ़ जैसा होना चाहिए। ये तीनों चीज एक साथ होती है ना, वही योगी होता है। हमारी सही गुरु, गुड़िया कैसी है? बहुत बढ़िया गुरु जी। अभी तो सो गए ऑलरेडी, बट बहुत बढ़िया तबीयत अभी। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। यस। तो सभी को मेरा नमस्ते बोलना, और बिल्कुल बढ़िया से कल मिलते हैं अपन, हैं, और नियमित और निरंतर करते रहे। मैं साथ हूँ, निश्चिंत रहिए, आप तो मस्त रहो प्रभु की कृपा से। धन्यवाद गुरु जी, थैंक यू सो बहुत मच। बहुत धन्यवाद, जय हो।